नमस्कार दोस्तों, बाबू इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। और देखिए ये एमआई कंपनी की एक एलईडी टीवी है, 32 इंच है दोस्तों। और इसमें समस्या क्या है, इसमें देखो आपके आगे वीडियो चल रहा है पर ऑडियो नहीं आ रहा है। देखिए आवाज़ भी मैं इसका फुल कर रहा हूँ, देखिए आवाज़ नहीं आ रहा, ऑडियो की दिक्कत है। और देखिए मैं आपको आगे दिखा दूँ, एमआई कंपनी की ओरिजिनल टीवी है, ये इसका रिमोट है। देखिए और इसमें आवाज़ की दिक्कत है। अब इसमें दिक्कत क्या है दोस्तों, कभी कभार तो आवाज़ आ जाती है, कस्टमर है क्या बताता है, कभी कभार नहीं आती। पर हमने तो इसको 3 बार चलाया है तो हमारे यहाँ तो आवाज़ नहीं आई है इसमें। तो इसे हम देखेंगे खोल के क्या समस्या है, क्या दिक्कत है, तब आपको बताएंगे दोस्तों। और मैं आपको पीछे से भी है क्या दिखा दूँ इसका। तो देखिए दोस्तों, इसमें काफ़ी ये मान लो सीलन से हुई है मेरे हिसाब से ख़राब। और ये देखिए काफ़ी कचड़ा है, HDMI ऑडियो वीडियो केबल, काफ़ी स्थिति ख़राब है दोस्तों। इसमें सेट बॉक्स नहीं चलता, केवल कस्टमर इसे नेट से ही यूज़ करता है और कुछ नहीं है क्या यूज़ करता है दोस्तों। ये देखिए मैं आपको लेटा के दिखा दूँ पास से। ये देखिए दोस्तों, कस्टमर इसे ऑडियो वीडियो को किसी भी पोर्ट को यूज़ नहीं करता, केवल USB के अलावा। देखिए USB आपको एकदम क्लियर दिखेगी, बाकी का आपको बहुत ही ख़राब स्थिति में दिख रही है दोस्तों। और इसी वजह से इसमें ये कमी है, अन्यथा इसमें कोई भी कमी नहीं है। और हम इसे देखेंगे खोल के और बाकी का आपको बाद में क्या दिखाएंगे, क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है। चलो तो हम इसे बैक करते हैं दोस्तों। तो ये देखिए हमने इसको कर दिया है। अब इसे हम खोलेंगे तब आपको क्या दिखाएंगे क्या दिक्कत है, क्या समस्या है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं भाई। चलो तो मैं इसको खोलता हूँ और आपको दिखाता हूँ दोस्तों बाद में। तो ये देखिए दोस्तों, हम इसको अब खोल रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसको खोल लिया है। और देखिए एमआई की ओरिजिनल एलईडी है, ना कि असेंबल। हर एक वीडियो में क्या वो बोलता हूँ लगभग कई असेंबल है, ओरिजिनल को ओरिजिनल ही क्या बोलता हूँ, नोकल को नोकल ही क्या बोलता हूँ। असेंबल जो है क्या बोलता हूँ, चाइना की एलईडी होती हैं उनको मैं असेंबल है क्या बताता हूँ। तो ये देखिए ये इसका मदरबोर्ड है, आपको दिख रहा होगा। अच्छे से सेट कर दूँ तब आपको क्या दिखाऊँगा। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसको खोल लिया है और ये अच्छे से सेट हो चुका है। हमारा कैमरा है फ़ोन का। अब इसको चेक करने की बारी है, क्या दिक्कत है। स्पीकर तो नहीं है ख़राब, पहले हम सबसे पहले स्पीकर ही चेक करेंगे। इसके ये वाला हुआ स्पीकर का वायर। तो सबसे पहले दोस्तों मीटर को हम बजर क्वांटिटी पे क्या लगाएंगे, तब आपको क्या दिखेगा। तो स्पीकर हमारे ठीक है दोस्तों, इनमें कोई भी दिक्कत नहीं है। अब दिक्कत है हमारी मदरबोर्ड के अंदर, उसको चेक करेंगे दोस्तों हम। प्लग हमने अगर लगा दिया है, दोबारा से चेक करेंगे चालू करके। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारी चालू हो चुकी है। अब इसमें क्या है, ऑडियो हम प्ले करेंगे, वीडियो कोई भी, और तब उसको देखेंगे।
तो देखिए वीडियो इसमें प्ले हो चुका है, इसको हम रखते हैं। और ये दोस्तों मैंने पहले कस लिया है ये बोर्ड, चूँकि इसमें बोल्ट नहीं होते तो गिरने का चांस होता है इधर उधर, तो शॉर्ट सर्किट ना हो, इसलिए मैंने इसको कस दिया था पहले ही। तो आपको यही चीज़ ध्यान में अगर रखनी है। अब इसका ऑडियो चेक करेंगे दोस्तों हम। आपको मीटर वगैरह लगाना है DC 20 पे, और तब आपको चेक करना है दोस्तों। तो देखिए फ़िलहाल इसमें ऑडियो दिखा रहा है पर स्पीकर पे नहीं है, क्या दिखा रहा है दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों इसमें ऑडियो अब आ चुका है, आपको आवाज़ भी है क्या आ रही होगी सुनाई। तो देखिए इसमें फ़िलहाल ऑडियो आ चुका है दोस्तों। अब इसमें यही दिक्कत है, कस्टमर ने क्या बताया था हमें कि इसमें कभी तो आवाज़ आ रही है कभी नहीं आ रही, पर आपके आगे जब स्टार्टिंग में चलाया था 3 बार तो आपके आगे आवाज़ नहीं आई थी इसमें। पर अब जब मैंने इसको खोल लिया है और दोबारा से इसको चलाया है और तब इसमें आवाज़ आ गई है, तो इसका मतलब यही है कि इसमें मदरबोर्ड में दिक्कत है दोस्तों। तो दिक्कत हमें कुछ ज़्यादा नहीं है क्या दिख रही, इसे हम पहले जो हमारा केमिकल है उससे सफा करेंगे मदरबोर्ड को, और तब हम इसको चेक करेंगे तसल्ली से चला के। तो ये कर दिया मैंने बंद। तो ये देखिए जैक वगैरह आपको, और देखिए इसका जो मेन जो होता है प्रोसेसर IC काफ़ी हीट हो रही है, क्योंकि अभी तो ये मान लो कुछ ही मिनट है क्या वो चला है, मिनट भी नहीं है क्या बोल सकते हैं 1 मिनट, और जो इसकी जो मेन IC है वो हीट हो चुकी है प्रोसेसर। तो जो मान लो हो सकता है जो गंदगी इस पर आ रही है बहुत सारी, तो इसके वजह से हो रहा होगा हमारे हिसाब से। तो और देखते हैं, चूँकि ऐसी कंडीशन में केवल आप आवाज़ ही चेक कर सकते हैं इस तरीके से, और अंदाज से अगर आपको गंदगी है क्या दिख रही है तो उसे पहले क्लीन करें, उसके बाद चेक करें, क्योंकि सब कुछ है क्या ठीक है चेक करने पे। तो ये देखिए दोस्तों काफ़ी ये मान लो कार्बन आ चुका है इसमें, आपको अच्छे से क्या दिखा दूँ। ये देखिए काफ़ी ये मान लो कार्बन क्या है काई जम गई इसके अंदर, सॉकेट है क्या वगैरह वो यूज नहीं हुई, इसलिए कंडीशन ज़्यादा ख़राब है। इसे हम केमिकल से सफा करेंगे, उसके बाद आपको चला के दिखाएंगे कि क्या कंडीशन है, क्या दिक्कत है। तो ये देखिए दोस्तों हमने इसको सफ़ा कर लिया है, वो ये एकदम सफ़ा हो चुका है लगभग, IC वगैरह जो होती हैं। अब इसको हम लगाएंगे तब चेक करते हैं क्या रिजल्ट है, क्या दिक्कत है इसमें, अभी क्या समस्या हमारी दूर हुई है कि नहीं हुई, अभी ऐसी कैसे है। तो ये देखिए दोस्तों हमने इसको लगा दिया है पावर, अब हम इसे चला के देख रहे हैं, और हमने केवल इसमें सफाई की है, इसके अलावा कुछ नहीं किया। चूँकि IC वगैरह थी ऑडियो की, उन पर कार्बन आ रहा था अच्छा खासा, वो भी हमने वो कर दिया क्लीन, और चालू हो रही है आपके आगे। और इससे पहले भी हमने लगाया था, खुली हुई ऑडियो आ गया था, हम ये दोबारा से चेक कर रहे हैं कस के बिल्कुल। तो ये देखिए दोस्तों चालू हो चुकी है हमारी अब दोबारा से। तो देखिए आवाज़ इसमें आ रही है, तभी ये कुट कुट की आवाज़ आ रही है, और नहीं तो स्पीकर में अगर आवाज़ नहीं आती तो ये कुट कुट की जो आपको जो आवाज़ आ रही है ये नहीं आती। इससे हमें वो पड़ जाती है मालूम कि इसमें ऑडियो आ रहा है कि नहीं आ रहा।
देखिए ऑडियो इसमें आ रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है, परेशानी अच्छा खासा आ रहा है। एक काम और करेंगे हम इसमें, अभी जो इसका सॉफ्टवेयर है उसको भी अपडेट करेंगे, क्योंकि लिखा हुआ आ रहा है क्लियरली, क्योंकि हमने इसको अब खोला है और सारे रिपेयरिंग वगैरह की है तो अपडेट के लिए आ रहा है, तो हम इसे अपडेट भी करेंगे सॉफ्टवेयर को।